क्या हो अगर मैं आपसे कहूँ जब आप छींकते हो तब एक पल के लिए आपका दिल सच में रुक जाता है। दरअसल होता क्या है, जब हम छींकते हैं तो हमारे चेस्ट के अंदर प्रेशर अचानक बदलने लगता है, जिससे दिल की रिदम थोड़ी सी रुक जाती है। लेकिन चिंता करने वाली ये कोई बात नहीं, ये एक पल के लिए ही होता है और दिल तुरंत फिर से सामान्य चलने लगता है, यानी कि फिर वो नॉर्मल कंडीशन में आ जाता है। इसीलिए कई देशों में लोग कहते हैं ब्लेस यू, क्योंकि पहले लोग सोचते थे कि छींकने से दिल रुक सकता है। अब जब अगली बार छींको, याद रखना तुम्हारी दिल थोड़ी देर के लिए पॉज मोड में चला जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना।